हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऋतिक टेक्निकल सपोर्ट। इस वीडियो में हम बात करेंगे वीवो T3 लाइट में अगर आपको साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम आती है, आपको लो ऑडियो की प्रॉब्लम आती है या फिर आपके मोबाइल में बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आती है, तो कैसे आप यह प्रॉब्लम को ठीक करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ठीक है, सो फर्स्ट ऑफ ऑल प्लीज़ सब्सक्राइब माई यूट्यूब चैनल एंड प्रेस द बेल आइकॉन। सो देखिए, पहले बात करते हैं इसके रीज़न्स के बारे में। अगर आपके मोबाइल में हार्डवेयर की प्रॉब्लम होगी तो हो सकता है आपका स्पीकर ख़राब हो। अब उस केस में तो आपको अपने मोबाइल को सर्विस सेंटर ले जाना पड़ सकता है। लेकिन ये जो प्रॉब्लम है हार्डवेयर की, वो बहुत माइनर चांस है कि आपको ये आए। ठीक है, अधिकतर हो सकता है आपको सॉफ्टवेयर से रिलेटेड प्रॉब्लम आती है, तो आपको सॉफ्टवेयर से रिलेटेड ही प्रॉब्लम आई होगी। तो आपको सबसे पहले अपने मोबाइल को स्विच ऑफ करके स्विच ऑन करना है। हाईली चांस है आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। और अगर आपके मोबाइल में कोई भी अपडेट अवेलेबल होगा तो सिस्टम अपडेट पे जाइएगा, देन आपको अपने मोबाइल को अपडेट करना है। अगर आपका मोबाइल अप टू डेट है फिर भी आपकी प्रॉब्लम ठीक नहीं होती, तो लास्ट में हमें सेटिंग्स में ही सिस्टम पे क्लिक करना है। देन आपको रीसेट ऑप्शंस पे जाना है और यहाँ पे जो हमें ऑप्शन मिलेगा थर्ड वाला, रीसेट ऑल सेटिंग्स का, हमें इसका यूज़ करना है। ठीक है, रीसेट ऑल सेटिंग्स में होगा क्या, जो भी गलत एक्टिविटी की वजह से आपको ये प्रॉब्लम आ रही थी सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, देन आपकी ये प्रॉब्लम भी ठीक हो जाएगी। ठीक है, इसमें आपका डाटा डिलीट कुछ भी नहीं होता। तो यह मेथड का यूज़ करिएगा, 100% आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।